Hi everyone. So a lot of you reach out to me with your questions related to career post army. So people who are about to get retired, or those who are planning retirement, or those who have already retired. So I thought I'll put all of my learnings in this video so that you can plan accordingly. Let's see. After or post your military career, you have basically 3-4 options. First is you can go for higher studies like MBA, then you can have a job in corporate, maybe there's a chance you can go for a government job. Again, there are services in various fields of government which hire ex-servicemen. Then also you have a chance that you can start something of your own, go into entrepreneurship. So I'll focus some key aspects of career in corporate in this video, and if you want for others, I can make them as well. So let me know in the comment if you want tips on other type of careers as well. So first, let's talk about higher studies. If you want to go really for higher studies, if you are a short service officer who is retiring after 10 or maybe 14 years of service, and you can go for MBA, but I strongly recommend that you do the resettlement course, which is done at the IIM Ahmedabad, Indore, or the Lucknow IIM. Do that. Take a flavor how the management course is going to be about, and then decide, because it is going to involve कि उसमें आपके एक financial decision भी है, क्योंकि आम तौर पे अगर आप कोई एक normal MBA course करने जाओगे तो आपको कम से कम 20-24 lakhs का खर्चा आएगा executive MBA और proper MBA करने का. So once you are getting out of or your military service, तो उसमें फिर आपको ये decision अपने फैमिली स्पाउस के साथ मिल के लेना पड़ेगा कि इफ यू वांट टू मेक दैट फाइनेंशियल कमिटमेंट एज ऑफ नाउ. सो आई स्ट्रांगली रिकमेंड डू द रिसेटलमेंट कोर्स फर्स्ट, सी इफ यू आर मेड फॉर इट, एंड इफ योर अल्टीमेट एम मीन्स टू गेट जॉब एंड यू कैन गेट इट विदाउट डूइंग अ प्रॉपर MBA, देन वाई मेक सच अ मैसिव फाइनेंशियल कमिटमेंट एंड अ टाइम कमिटमेंट एज वेल. So I recommend go for the resettlement course absolutely, and make most use of that resettlement course. कि आप जब उस course में पहुंचो, 6 महीने का course है, day one से आपका aim ही होना चाहिए कि आपको यहां से एक job लेके निकलना है. If you have that thing in mind, you are clear. During this video, you will come to know I only talk about introspection within yourself, because आपको क्या पसंद है, आपकी क्या कैपेबिलिटीज है, आपकी क्या स्किल्स है, दैट विल मैटर इन योर पोस्ट आर्मी करियर. सो इफ यू वांट टू गो फॉर अ कॉर्पोरेट करियर, सो डू दैट रीसेटलमेंट कोर्स, एंड बिफोर डूइंग दैट यू ऑल लॉट ऑफ पीपल आस्क मी कि विच फील्ड टू चूज, बिकॉज इन आर्मी यू हैव वर्कड इन वेरियस डिसिप्लिन. वी वर्क इन सप्लाई चेन, वी वर्क फॉर सिक्योरिटी, वी वर्क फॉर एडमिनिस्ट्रेशन, एंड वी हैव बेसिकली जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स बट मास्टर ऑफ नन. बट इन आउटसाइड एनवायरमेंट स्किल्स मैटर, एंड ऑल्सो देर इज गोइंग टू बी एलिमेंट ऑफ लर्निंग, रीलर्निंग एंड अनलर्निंग, बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल हैव दैट मिथ कि पीपल फ्रॉम आर्म फोर्सेज आर गुड विद HR. But that's not really the case, because HR outside is totally different. What we have done in Fauj is man management, and that is only a subset of HR. Bahar jo hai, HR is totally different. We in Fauj, we don't really hire someone or fire someone. We don't decide their salaries. Everything is well laid out by the policies that govern them. So bahar HR policies, learning and development and everything is totally different. I'm not saying that you can't do it, but you have to plan ahead. डोंट थिंक कि मैं एचआर में अच्छा होऊंगा जस्ट बिकॉज मैं फौज से आ रहा हूं. बट एट द सेम टाइम देर आर लॉट ऑफ सॉफ्ट स्किल्स विच आर इजिली ट्रांसफरेबल टू कॉर्पोरेट एनवायरमेंट, जैसे आपके लीडरशिप है, टीम मैनेजमेंट है, इनिशिएटिव्स लेना, और ये सारी चीजें आपकी इजिली ट्रांसफरेबल है कॉर्पोरेट एनवायरमेंट में. और कॉर्पोरेट्स आज के टाइम पे वो स्किल्स मांग भी रहे हैं, बिकॉज हार्ड स्किल कैन बी टीच, कैन बी टॉट, बट जो आपके सॉफ्ट स्किल्स हैं वो आपको इनकल्क्रिएट करनी पड़ती है, एंड दैट्स वेयर पीपल फ्रॉम आर्म्ड फोर्सेस रियली एक्सेल. तो फील्ड चूज करने में लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है. तो लेट मी जस्ट क्लैरिफाई,
they are basically, if you divide, there are two types of field when you come out. There is technical and there is non-tech. So technical में क्या आ जाता है, जो लोग engineers हैं उनको आइडिया है, पहले से इंजीनियरिंग करी हुई है, मे बी यू वर्क फॉर सम टाइम. सो उसमें आपको एक दो फील्ड्स हो जाती हैं टेक्निकल में. एक तो है आपका हार्डकोर टेक, दैट इन्वॉल्व्स कोडिंग एंड लर्निंग वेरियस प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस एंड देन वर्किंग सब्सिक्वेंटली ऑन देम, एंड देन देयर इज सम टेक्नो मैनेजरियल रोल. So if you are interested really in coding, then it is very easy. These days you can learn any of the language from various free courses available on Coursera and other websites. YouTube pe itna material available hai. But only do it if you are really interested. If you feel like ki main usme apna career bana sakta hu, that is the most highly paid job at this point in time. If you can do hardcore coding, you have a grip on some programming language, because things will change एकदम से रातों रात. यहाँ पे languages बदल जाती हैं. आज Ruby on Rails चल रहा है, कल को कुछ और Python आ जाएगा, then there will be other languages that will come in play and the framework also changes. पहले हम waterfall model पे काम करते थे, अभी agile team का concept है. So you have to be really adaptable and willing to learn each and every day. That's where the hardcore coding platform comes in. And if you want to go for techno managerial role, so that involves basically two kinds of role. One is agility lead or scrum master, and the other one is project management roles, program management roles. So where you have some idea of technical aspects of it and you manage and coach a team to perform their best. So that is the role of a scrum master. And for PMP, you manage a project or a program that is part of the whole setup of a company. So for that, you can go for certifications that are available. Scrum Master certification hai, project PMP ka exam hota hai, a lot of people do that, so that you can do. And ultimately, your skills will matter. Aapne certificate, degree kiya hai, that is not the major aspect of it as of now. Aapko aata kitna hai kaam, wo jyada matter karta hai. Then coming on to non-tech roles. Non-tech roles में आपके पास available है operations. उसके अंदर there are subset like supply chain, warehouse management, all these e-commerce and grocery delivery, food delivery companies are hiring a lot of ex-servicemen and people from armed forces because they are good at operations. They can manage a team. They can plan ahead. They are good with numbers and how people can really give their efficient self. So ये efficiency वाली जो planning है वो आपकी यहाँ पे काम आती है. तो उससे related आप अपना career develop कर सकते हो, supply chain में हो चाहे warehouse management में हो, and उसकी भी demand है. Then comes you can go for basic roles like HR, finance, but provided that you do लर्निंग इन देम. मतलब आप एचआर में, ऐसा नहीं कि मैं एचआर में जाना चाहता हूं तो सिर्फ खड़ा हो गया और मैंने मेरा ये पास्ट एक्सपीरियंस, ऐसा नहीं है. आपको उससे रिलेटेड स्किल्स पे फोकस करना होगा. फाइनेंस के लिए आप सीएफए का एग्जाम ट्राई कर सकते हो, जो कि इट्स अ वेल थॉट आउट प्रोसेस. इट्स अ 3-level एग्जाम सीएफए का. यू कैन, आई हैव सीन पीपल डूइंग इट एंड अ लॉट ऑफ पीपल एक्सेल इन दैट. देन देयर आर नॉर्मल जॉब्स लाइक एडमिनिस्ट्रेशन. एडमिनिस्ट्रेशन में आप जाते हो, यू बिकम एडमिनिस्ट्रेटर इन अ कॉलेज और इंस्टीट्यूशंस और कंपनी का आप ऑफिस मैनेजमेंट पे फोकस करते हो. सो दैट इज वेयर वी हैव बीन डूइंग सम सॉर्ट ऑफ थिंग्स लाइक दैट. वो अगेन ट्रांसफरेबल है कॉर्पोरेट एनवायरमेंट में. देन द क्लिशे सिक्योरिटी एंड सिक्योरिटी मैनेजमेंट जॉब्स, उसमें भी आप कई तरह की सर्टिफिकेशंस हैं वो आप कर सकते हो. एंड उसमें आपको अगर करियर बनाना है तो यू हैव टू फोकस एंड प्लान अहेड. अल्टीमेटली स्किल्स मैटर. आई रिपीट, स्किल्स मैटर. डिग्रीज एंड सर्टिफिकेट्स विल ओनली प्रोवाइड विद एन इंटरव्यू और मे बी, बिकॉज आजकल वो सीवी सिलेक्शन जो है वो आपका एल्गोरिदम बेस्ड होता है. दे लुक फॉर कीवर्ड्स कि सिक्योरिटी में अगर आपने सिक्योरिटी टाइप रोल्स में पहले काम किया है कि नहीं, वो सारी चीजें दिखाई देती हैं. तो वो आपको इंटरव्यू तक तो ले आएगा, लेकिन उसके आगे आपको इंटरव्यू क्रैक करना है. एंड देन परफॉर्मिंग इन योर जॉब्स विल ओनली कम फ्रॉम योर स्किल्स एंड एक्सपीरियंस. तो
प्लान अहेड एंड फोकस ऑन थिंग्स दैट यू वांट टू डू. क्योंकि जब आप अपने रिसेटलमेंट कोर्स या व्हेन यू हैव योर रिटायरमेंट डेट इन नियर विसिनिटी, तो आपको उसी के बैकवर्ड्स प्लानिंग करनी है कि इतने दिन है मेरे पास और इसमें मैं इस फील्ड में जाना चाहता हूं. अगर आपको क्लियर नहीं है किस फील्ड में जाना है, डू स्पीक टू लॉट ऑफ एक्सपर्ट्स लाइक अस जो ऑलरेडी बाहर कुछ काम कर रहे हैं, किसी फील्ड में कर रहे हैं. इफ यू वांट टू नो मोर अबाउट दैट फील्ड, देन यू स्पीक टू सच पीपल, यू रीच आउट टू देम ऑन लिंक्डइन, दे विल रिप्लाई, सम ऑफ देम विल ऑलवेज रिप्लाई, एंड लाइक यू कैन रीच आउट टू मी एज वेल. दैट्स व्हाई आई थॉट ऑफ मेकिंग दिस वीडियो, सो दैट ऑल पीपल कैन नो कि किस तरह से प्लान करना है. आपको अपनी फील्ड खुद चुननी पड़ेगी, कोई आपके लिए आपकी फील्ड नहीं चुनेगा. आपको अपने खुद का इंट्रोस्पेक्शन करना है कि कौन से काम में मुझे मजा आता है. बिकॉज हमेशा लॉन्ग टर्म करियर बनाना है. इफ यू आर अ शॉर्ट सर्विस ऑफिसर, यू हैव गुड 20-25 इयर्स ऑफ सर्विस अहेड ऑफ यू. तो अगर आपको उस फील्ड में मजा नहीं आ रहा है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है फिर. एंड भले ही आपको जो फील्ड जिसमें मजा आता है उसमें आपको थोड़ा बहुत रिन्यूमरेशन या फाइनेंशियल एस्पेक्ट में कम हो, लेकिन आपको अल्टीमेटली उसमें एक्सेल करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी. तो हमेशा फोकस ही होना चाहिए कि मैं अपना करियर ऐसा चुनूं जहां मुझे मजा आता है. एंड बाहर ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, हर फील्ड में अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है. इतना सोचने की जरूरत नहीं है, यू कैन एक्सप्लोर. बट इफ यू कैन एक्सप्लोर बिफोर हैंड, दैट विल बी द आइडियल सिचुएशन. कि आप कोर्सेज कर रहे हो ऑनलाइन, आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाता है कि ये कोर्स कर रहा हूं मुझे मजा आ रहा है. इफ यू डोंट रियली एंजॉय दैट कोर्स, देन हाउ विल यू एंजॉय दैट जॉब. तो वो इंट्रोस्पेक्शन पहले से कर लेना है. फ्री कोर्सेज अवेलेबल हैं, कोई पेड कोर्सेज करने की जरूरत नहीं है स्टार्टिंग में. इफ यू वांट टू गो फॉर हाई स्किल पेड कोर्सेज लाइक इन लैंग्वेजेस, और वो भी वर्थ है इफ यू एंजॉय दैट प्रोसेस. तो वो आप पहले एक्सप्लोर कर लो, लोगों से बात कर लो, रीड अबाउट दैट. वास्ट अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज आर अवेलेबल ऑन इंटरनेट, वो आप एक बार ट्राई कर लो. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो, आई वॉन्टेड टू गिव यू एन glimpse of how you can shape or plan your career. If you are clear कि मुझे इस फील्ड में जाना है, तो उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि कौन सी जॉब लेनी है. उसके लिए बड़ा ही सिंपल प्रोसेस है. तीन स्फेयर्स हैं कोई भी आपको करियर बनाना है. वन इज पैकेज, अनदर इज प्लेस, लास्ट इज पोजिशन. अगर आपको इन तीन कॉम्बिनेशन में अगर प्रोबेबिलिटी और परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगा के कोई बेस्ट करियर चूज करना है, तो इन तीनों चीजों पे वो डिफर करेगा. किसी का पैकेज कम होगा तो किसी की प्लेस अलग होगी, किसी की पोजीशन आपको सूट नहीं कर रही होगी. तो मेरा सिंपल सा एक एडवाइस रहेगा कि इफ यू आर अ शॉर्ट सर्विस ऑफिसर, डोंट थिंक अबाउट प्लेस और पोजिशन. बिकॉज प्लेस ऑलरेडी हम आर्मी या डिफेंस फोर्सेज में जब रहते हैं तो कहीं पे भी हमने सियाचिन और इधर साउथ में कहीं पे भी हमने सर्व किया है. तो अभी हमें लिए मैटर नहीं करना चाहिए कि दिल्ली में है या बैंगलोर में. इट विल बी मोस्टली गुड प्लेसेस, मेट्रो सिटीज. तो वो मैटर नहीं करना चाहिए. तो उस पर अगर आप फ्लेक्सीबल हो प्लेस पे और पोजिशन पे, तो आपको पैकेज अच्छा मिल जाएगा. एवरेज पैकेज फॉर अ सॉफ्टवेयर फॉर अ शॉर्ट सर्विस ऑफिसर इज अराउंड 24-25 lakhs पर एनम, विच इज मोर और लेस इन लाइन विद योर लास्ट CTC इन फौज. तो उसके अराउंड ही आपका है. बट कुछ लोगों को ये रहता है कि नहीं, किसी का 15 lakh का पैकेज है, किसी का 45. वो इसीलिए है क्योंकि दे डोंट वॉन्ट टू कॉम्प्रोमाइज ऑन द अदर एस्पेक्ट. लाइक किसी को बोल रहा, किसी को चाहिए कि मुझको दिल्ली में ही चाहिए और मुझे यही पोजिशन चाहिए, तो आपको ऑब्वियसली देन यू विल हैव टू कॉम्प्रोमाइज ऑन द पैकेज पार्ट. बट इफ यू आर फ्लेक्सिबल ऑन ऑल दीज थ्री पार्ट्स, एंड आई विल से स्टार्टिंग में पैकेज का भी इतना मत देखो, लास्ट सिटी से आसपास होना चाहिए. बिकॉज बाहर ऐसा नहीं है कि जैसे फौज में आपका हर साल ओनली देर इज अ DA एंड 3% इनक्रीज, ऐसा नहीं है. बाहर लोगों के पैकेजेस 2-3 साल में भी डबल हो जाते हैं, प्रोवाइडेड यू आर डूइंग गुड जॉब. And that you will only do if you love what you are doing. So, इसीलिए मेरा हमेशा ये रहता है कि आप अपना करियर उसी फील्ड में बनाओ जिसमें आपको मजा आ रहा है. I have seen security people making more than 1 crore in a year because वो उनको मजा आ रहा है and they have good resources at their hand and उनको उनकी value का worth मिल रहा है. So
And for the people who are coming out after a pensionable service or 20-25 years of service, मैं तो उनको हमेशा यही बोलता हूँ कि आप why do you want to go for a job? You should go for entrepreneurship because already you have some pension coming in and when you do without that sense कि भाई pension तो आ रही है and मेरे को इतना financially इतना नहीं सोचना है, तो आप अपना खुद का करो start. Initially it will be struggle, but later on it will be give you more monetary benefit, job satisfaction in the longer run. But in case you don't want to go for entrepreneurship, then the planning remains same. Package, place, position. You have to compromise or adjust on some of the spheres to get the other. और तीनों चीजें तो किसी बहुत ही मुश्किल से मिलती है. अगर आपको दो चीजें या पैकेज और प्लेस अच्छी मिल जाती है तो that consider yourself lucky. So इतना कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, थोड़ी सी मेहनत. जैसे आप फौज में इनिशियली गए थे तब कौन सा आपका ऐसे स्वागत हुआ था, देयर वाज अ इनिशियल लर्निंग कर्व एंड वहां पे भी बहुत स्ट्रगल हुए थे, बट बाहर का स्ट्रगल तो कुछ भी नहीं है उसके सामने. तो शुरुआत में आपको एक बार बस अपना पैर जमाने की जगह चाहिए, उसके बाद थिंग्स विल कम ऑन टू यू इजिली. प्लान अहेड एंड इंट्रोस्पेक्ट योरसेल्फ कि मुझे करना क्या है, वो बहुत ज्यादा जरूरी है. एक कुछ लोगों को ये हमेशा डाउट रहता है कि बाहर जॉब सिक्योरिटी नहीं है, क्या हो, कैसे कंपनी कैसे ज्वाइन करनी चाहिए. आई टेल यू, अगर इफ यू आर ज्वाइनिंग बिग कॉर्पोरेट्स लाइक रिलायंस, जेपी मॉर्गन, मॉर्गन स्टैनली, अमेजोन, इस तरह की कंपनी में आप जा रहे हो, आप जॉब सिक्योरिटी की चिंता बहुत ही, मतलब अनलेस आप बहुत ही कुछ इलीगल या वैसा कुछ करते हो तो ही आपकी जॉब सिक्योरिटी पे आपकी कंसर्न होनी चाहिए. अदरवाइज इट्स अ नॉर्मल जॉब, वहां पे जॉब सिक्योरिटी कई गुना बेटर है बाकी फील्ड से ऑब्वियसली. एंड इफ यू आर गोइंग फॉर स्टार्टअप्स तो वहां थोड़ा हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड एलिमेंट रहता है कि इफ इट गोज वेल लाइक दिस न्यू एज कंपनीज, जोमैटो एंड ऑल, अगर आप वहां पे जा रहे हो तो वहां पे थोड़ा सा एलिमेंट ऑफ कंसर्न जरूर रहता है क्योंकि कंपनी अच्छा करेगी तो ही आप रुकोगे, नहीं तो नहीं. अदरवाइज बाकी कॉर्पोरेट्स में जॉब सिक्योरिटी की कोई टेंशन नहीं है एज सच. You have to perform well, and if you are performing well, like you did in your previous career, then sky is the limit. People get wonderful packages, wonderful promotions. Only it's on you to work. And if you want, I can make more such videos. And जो आपके questions हैं, you can write down in comment. And please share this video with a veteran and or people who are about to retire, so that they can get us. सिंपल आइडिया कि ऐसा कोई कंसर्न होने की या घबराने की जरूरत नहीं है. बाहर बहुत अपॉर्चुनिटीज है, सबसे बड़ी बात बाहर ऑप्शंस बहुत है. अगर आपको एक जगह मजा नहीं आ रहा, आप दूसरी जगह ट्राई कर सकते हो. ओनली दिस विल वर्क इफ यू प्लान अहेड. थैंक यू वेरी मच एंड डू शेयर एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो.